सर आपकी वीडियो नहीं भी देखना चाहते हैं ना तो भी देखना पड़ता है। पता है क्यों आपको? क्योंकि आपका जो कॉन्फिडेंस है ना वो 4 चांद लगा देता है आपकी वीडियोस पे। हाँ, कहां से लाते हैं आप इतना कॉन्फिडेंस सर? क्या खजाना है आपका कॉन्फिडेंस का, बताओ ना हमको भी। तो यार मैं क्या बताऊं आपको, so many people out there are asking about what is the reason behind this confidence sir, how can you be so confident? चलो मैं आज आपको छोटा सा ट्रिक क्या बोलूंगा, एक साइकोलॉजिकल वे से आपको बताता हूं कि कॉन्फिडेंस का मतलब क्या है। और सिंपल सी बात है, अगर आप ये चीज एक्सेप्ट करेंगे और इस तरह अपने आप को इवॉल्व करेंगे या ट्रीट करेंगे या फिर टीच करेंगे, बिलीव मी इट्स गोना बी द पीस ऑफ केक फॉर यू। यू नो व्हाई? बिकॉज आई डोंट थिंक सो कि आपको नॉलेज लेने की जरूरत है, आपको ये करने की जरूरत है, आपको वो करने की जरूरत है। इट्स डेफिनेटली अप टू यू कि आपके अंदर वो ऐसी क्या क्वालिटीज है जिस चीज को आप एनहेंस करो और आप बहुत अच्छे कम्युनिकेटर बन सकते हो। ठीक है ना? Whenever you're gonna call me, anytime, anyhow, anywhere, believe or not, I'll be talking with my whole confidence. यानी मैं हमेशा आपको पूरी एनर्जी से बात करता दिखूंगा, चाहे आप रात को कॉल करें मुझे 2 बजे, 3 बजे, 4 बजे, एनी टाइम। एंड इफ यू गोना मीट मी इन एनी ट्यूशन क्लासेस ऑफ माइंड, यू विल बी सो फैंटास्टिक द वे आई एम टॉकिंग विद एनीवन। मैं हमेशा कॉन्फिडेंट रहता हूं। पता है क्यों आपको? क्योंकि मेरी क्वालिटी है, मेरी कैरेक्टर है। And how did I build this character today? I am gonna let you know with the 3 things. अब ऐसा 3 things क्या है? कुछ डिफरेंट है क्या? देखो बड़ी सिंपल सी बात है यार। जिस तरह मैं दूसरों को जज करता हूं कि कोई इंसान कॉन्फिडेंट है कि नहीं, डोंट टेक मी इनटू अदरवाइज कि जज का मतलब कि मैं उसको जज करने वाला हूं, नथिंग लाइक दैट। इट्स अ थॉट ऑफ परसेप्शन कि आप उस इंसान को किस तरह कैसे देखते हैं। एग्जैक्टली मैं अगर किसी इंसान को देखता हूं तो उसके 3 फैक्टर्स मुझे इंपॉर्टेंट लगते हैं। पहला, वो दिखता कैसे है। वेल ये बहुत काफ़ी कमज़ोर फैक्टर है, बट स्टिल इट मैटर्स। क्योंकि जब हम किसी इंसान को देखते हैं हम कैसे समझते हैं? द आईज आर द वंस दैट आर गोना सी दैट पर्सन फ्रॉम टो टू हेड, कि वो इंसान दिखता कैसे है। क्योंकि कुछ इंसान काफ़ी प्रोफेशनल दिखते हैं, कुछ काफ़ी कैजुअल्स होते हैं, कुछ काफ़ी लाइक टिकटॉकर्स एंड ऑल वैसे दिखते हैं ना। उस थॉट को लेकर हम परसेप्शन बनाते हैं उस इंसान के बारे में। यही होता है हमारे साथ, जिस वजह से हम डिसाइड करते हैं वो इंसान कॉन्फिडेंट होगा या नहीं होगा। बट बिल्कुल आप गलत भी निकल सकते हैं। एग्जैक्टली क्योंकि वी कैन नॉट जज एनी वन बाई जस्ट द आउटलुक, द आउटफिट दैट द पर्सन इज वेयरिंग अप। एग्जैक्टली बट स्टिल करते हैं। सेकेंड, देखो यार ये तो चलो ईजी फैक्टर था, बट जो सेकेंड फैक्टर है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यू गोइंग टू लुक द बॉडी एक्सप्रेशंस ऑफ द पर्सन। Why do I say that? Very simple. See, how am I communicating right now with you is a kind of something that may be giving any sign of confidence or like how confident I am in front of you. तो जो confidence है ना, जब आप देखते हैं और उसके body expressions को feel करते हैं, this is how you see that कि person के अंदर कोई ना कोई तो quality है, because उसके जो expressions हैं। देखो expressions कैसे आते हैं? Of course पहला फेशियल एक्सप्रेशन, आप कैसे बात करते हुए चेहरा बनाते हैं। एग्जैक्टली फिर दूसरा आपके हैंड जेस्चर्स कहते हैं, आपके बॉडी एक्सप्रेशंस कैसे हैं। ठीक है ना? इन सभी के थ्रू कॉन्फिडेंस झलकता है। एग्जैक्टली सो इफ यू वांट टू शोकेस योर टैलेंट, योर कॉन्फिडेंस, ऑलवेज यूज योर हैंड जेस्चर्स, योर बॉडी एक्सप्रेशंस एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट योर फेशियल एक्सप्रेशंस। दैट्स इज गोना बी एडिंग द चांद इन लाइक सितारे इन ऑन योर फेस। एग्जैक्टली नाउ लास्ट बट नॉट द लीस्ट, अब इसी से मैं डिसाइड करता हूँ कोई इंसान कितना कॉन्फिडेंट है। देखो यार ये वीडियो में मैं ना आपको पूरा बताना चाहता था कि कॉन्फिडेंस का मतलब क्या होता है, लेकिन सच तो ये है कि जो थर्ड फैक्टर है एक्चुअली में यही बताने वाला है कि वो इंसान कितना कॉन्फिडेंट है। तो थर्ड फैक्टर है कि आप किस तरह बोलते हैं, यानी आप किस तरह बात करते हैं। वेरी ऑनेस्ट आई एम गोना टेल यू कि इफ आई एम नॉट गोना टॉक टू यू इन अ फ्लुएंट वे, और अगर मैं वॉइस मॉड्यूलेशन के साथ ना बात करूं तो इट वॉज लाइक इट्स गोना साउंड वेरी मोनोटनस। एग्जैक्टली तो इस वजह से मैं कहना चाहता हूं कि अगर आपको कॉन्फिडेंट रहना है या कॉन्फिडेंस साउंड करना है तो हमेशा याद रखना कि आपको वॉइस मॉड्यूलेशन करना पड़ेगा, क्योंकि एक्सप्रेशंस के साथ साथ फेशियल एक्सप्रेशन के साथ और आपकी वॉइस मॉड्यूलेशन से जो मैचिंग होगी ना वो बहुत ही खूबसूरत होती है। एग्जैक्टली क्योंकि अगर आपने किसी भी एक्ट्रेस या एक्टर को देखते हैं तो you might have figured out that the person is able to express through the body postures as well as with the
वॉइस मॉड्यूलेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो वॉइस मॉड्यूलेशन इज क्वाइट इंपॉर्टेंट. बस वॉइस मॉड्यूलेशन से बात नहीं बनती है, यू गॉट टू स्पीक फ्लुएंट. अब ये फ्लुएंसी कैसे आएगी सर? देखो यार, आप कुछ करो ना करो, फ्लुएंट तो होना पड़ेगा. बिकॉज इफ आई एम जस्ट गोना कम हियर इन फ्रंट ऑफ यू एंड आई विल बी टॉकिंग लाइक दिस, ठीक है, सो हम करते हैं एंड इसी तरह हम क्लास ले, डजंट मेक एनी सेंस एग्जैक्टली. क्योंकि आप जिस फील्ड में हैं, जैसे भी हैं, आपको कन्विंस तो करना पड़ेगा, आपको बात तो करना पड़ेगा. सो टॉकिंग इज अ काइंड ऑफ एवरीवन्स प्रोफेशन. बात तो करना ही है. सो यू हैव टू एक्सप्रेस योरसेल्फ इन अ वेरी फैंटास्टिक वे एंड दिस इज हाउ यू गोना बी मेकिंग द मार्क इन समवन्स माइंड. अपने बारे में आप अपनी क्वालिटी छोड़ देते हैं, कहते हैं ना, अपना छाप छोड़ देते हैं. तो ये चीजें, कैसे आप दिखते हैं, कैसे आप बोलते हैं, एज वेल एज कैसे आपके बॉडी एक्सप्रेशंस हैं, ठीक है ना, ये तीन चीजें आपके माइंड को बताती हैं कि कोई बगल वाला इंसान कितना स्मार्ट या कितना कॉन्फिडेंट है. स्मार्ट का मतलब नॉलेज से नहीं होता है, बट स्टिल confidence is something that today that is unbeatable, that will give you everything what you want in your life. So it's a very simple trick कि आप हमेशा कॉन्फिडेंट रहें. आप मेरी कोई भी वीडियोस देखें, ये मैं वीडियो बनाने के लिए कॉन्फिडेंट नहीं रहता हूं, मैं कॉन्फिडेंट रहता हूं, इस वजह से मैं वीडियो बना भी रहा हूं. और यही वजह है जिस वजह से मैं हमेशा आगे बढ़ता आ रहा हूं और मैं आगे बढ़ते रहूंगा. एग्जैक्टली. तो आपको कॉन्फिडेंट होना है, क्योंकि जब आप कॉन्फिडेंट होते हैं ना, मैं आपको बताता हूं ये वजह क्या है कॉन्फिडेंस शो करने की. क्योंकि जब आप कॉन्फिडेंट होते हैं, आपके आसपास जो पॉजिटिविटी होती है, दैट विल एलिवेट यू नो मैटर इन विच प्रोफेशन यू आर. हमेशा आपको आगे बढ़ाएगी. लोग आपको सपोर्ट करेंगे, लोग आप पे ट्रस्ट करेंगे, आपके काम ईजिली होंगे, आप जल्दी अपने आप को ही चैलेंज करोगे एवरी डे. तो आप हमेशा निखरते रहोगे. एंड दिस आर द स्टेप्स टू ऑलवेज इंप्रूव योर सेल्फ, टू इम्प्रोवाइज योर सेल्फ. तो ये चीज करना आप अभी से इसी समय चालू कर दें. देखिए, मेरा कहने का मतलब ये नहीं है कि आपको कॉन्फिडेंट होना पड़ेगा या नहीं होना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है. आपको अभी से ये स्टेप्स फॉलो करने हैं एंड दिस इज हाउ यू गोइंग टू शोकेस योर सेल्फ इन अ वेरी क्लियर फॉर्म, आई वुड से इन अ वेरी क्रिस्टल क्लियर वे. सो आई होप दैट यू गॉट समथिंग न्यू फ्रॉम दिस वीडियो. क्योंकि मैं जब बात करता हूं किसी भी इंसान से, तो मेरा जो कॉन्सेंट्रेशन रहता है वो हमेशा बॉडी एक्सप्रेशंस, facial expressions, as well as always outlook उतना नहीं होता है, because I don't get a time to put on the makeups and all this stuff. I don't do have. इसी वजह से शायद इवन अभी भी स्वेटिंग हो रही है, मैं आपके सामने वीडियो बना रहा हूँ. सो मेरा मानना है जो आपके 2 फैक्टर्स है, वॉइस मॉड्यूलेशंस यानी फ्लुएंसी आपकी, और जो सेकंड फैक्टर है आप जिस तरह हैंड मूवमेंट्स और एक्सप्रेशंस देते हैं, इन दोनों को सही कर लो यार. अगर आपको कॉन्फिडेंस चाहिए ना, तो आप ये सबसे इजी स्टेप है. एंड देयर इज नो अदर शॉर्ट ट्रिक्स टू बी कॉन्फिडेंट एंड दैट्स इट. सो आई होप यू गॉट समथिंग न्यू फ्रॉम दिस वीडियो एंड आई विल बी सीइंग यू इन द नेक्स्ट वीडियो. बट बिफोर दैट, इफ यू हैव जस्ट गॉटन समथिंग न्यू, subscribe this account and hit the like button. And if you have any query about anything, so please, I would like to see you on my comment sections. So I'm gonna catch you up. We call it a session. Thank you so much for watching this video out and keep improving yourself. That's it. Thank you. Bye bye.